हेलो अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, आई एम योर होस्ट अहमद हसन एंड यू आर वाचिंग डेली प्राइस आइडिया यूट्यूब चैनल। फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में हम एक पीसी बिल्ड करने वाले हैं जो कि नॉर्मल बजट का पीसी है। काफ़ी देर हो गया है, 40,000 के राउंड बोर्ड हमने कोई पीसी बिल्ड नहीं किया है। तो बहुत से भाई कह रहे थे कोई ऐसा पीसी बिल्ड करें जो कि हमारे बजट में भी आ जाए और हम इसको खरीद भी सकें। तो क्योंकि बहुत से हमारे जो सब्सक्राइबर हैं, जो कस्टमर हैं, देखने वाले हैं, उनका बजट नॉर्मल होता है और वो गेमिंग स्टार्ट करना चाहते हैं। तो मैं उनके लिए एक पीसी लेके आया हूँ जिसके अंदर आप अपनी नॉर्मल सेटिंग पे GTA 5, PUBG और बाकी गेम्स आप चला सकते हैं। और आहिस्ता आहिस्ता अगर आपका बजट इंक्रीज़ हो तो आप इसको इन फ्यूचर में अपग्रेड भी करवा सकते हैं। इसके अंदर नॉर्मल चीज़ें इस्तेमाल कर रहा हूँ ताकि आपकी जो गेमिंग है वो बआसानी स्टार्ट हो जाए। तो इस पूरे पीसी का बजट तकरीबन आपका 40,000 का राउंड बोर्ड बनेगा। एग्जैक्ट प्राइस आपको वीडियो के एंड में पता चल जाएगी, क्योंकि वन बाय वन आपको कंपोनेंट्स की प्राइस बताएंगे, स्पेसिफिकेशन बताएंगे और आपको बताएंगे इसके अंदर कितनी हार्ड है, कितनी रैम है, कौन सा ग्राफिक कार्ड है, कौन सा प्रोसेसर है, जिससे आपको आइडिया हो जाएगा कि ये पीसी हमारा एग्जैक्ट प्राइस में इतने का बन जाएगा। और जो बजट गेमर्स हैं वो रेडी हो जाएँ, क्योंकि आइंदा इस तरह की वीडियोज़ उनके लिए लेके आता रहूँगा जिसके अंदर वो नॉर्मल बजट पर गेमिंग कर सकते हैं। साथ में साथ जो हमारे प्रीमियम गेमिंग करना चाहते हैं अच्छी सेटिंग्स पर, उनके लिए भी वीडियोस मेरी आती रहती हैं, तो वो भी रब्ता करके चीज़ें हमसे बाय कर सकते हैं। तो चलते हैं इस बिल्ड की तरफ, आपको बताते हैं इसके अंदर क्या क्या कंपोनेंट्स हम यूज़ करने वाले हैं और उनकी प्राइस क्या है। सबसे पहले बात करते हैं इसके अंदर जो हम प्रोसेसर यूज़ करेंगे वो है जी i5 का 4 जनरेशन, i5 4 जनरेशन 4570 या 4590, 4570, 4590 कोई भी प्रोसेसर आपको सेम प्राइस में सेम स्पेसिफिकेशन के साथ हमारे स्टोर से मिल सकता है और आपने जस्ट ऑर्डर करना है, आपको ये चीज़ मिल जाएगी। इसके अंदर हम i5 4 जनरेशन का प्रोसेसर यूज़ कर रहे हैं। इसके बाद इसके अंदर हम जो मदरबोर्ड यूज़ कर रहे हैं वो है H81 मदरबोर्ड, जो कि 2 रैम स्लॉट वाला मदरबोर्ड होता है। ASUS के अंदर ये मदरबोर्ड है। इसके अंदर HDMI DVI केबल्स आप लगा सकते हैं और इसके अलावा आप इसके अंदर 8 GB तक का कार्ड लगा सकते हैं। 8 GB की 2 स्टिक्स DDR3 में आप इसके अंदर 16 GB तक की रैम लगा सकते हैं, जो कि इस बजट में आपके लिए बेहतरीन रहेगी। आपको ज़्यादा रैम की ज़रूरत नहीं होगी, तो 16 GB तक इसके अंदर आप रैम भी लगा सकते हैं और 8 GB तक आप इसके अंदर ग्राफिक कार्ड लगा सकते हैं और i7 4 जनरेशन तक आप इसके अंदर प्रोसेसर भी ऐड कर सकते हैं। तो अपग्रेडेशन मैंने आपको बता दी है इस पीसी की। इस मदरबोर्ड पे जो जो चीज़ें आप अपग्रेड कर सकते हैं वो सब कुछ मैंने बता दिया। इसके बाद इसके अंदर हम जो SSD यूज़ कर रहे हैं वो 256 GB SSD यूज़ कर रहे हैं, जो कि बॉक्स पैक होगी, 1 ईयर वारंटी के साथ होगी और स्पीड वाइज आपको पता है कि बेहतरीन स्पीड देती है। अब देखें कि 40,000 के राउंड बोर्ड जो पीसी है उसके अंदर हम 256 GB की SSD यूज़ कर रहे हैं, तो ज़ाहिरी बात है आपको अच्छी प्राइस ही देंगे। इनकी 256 SSD है। उसके बाद इसके अंदर जो हम हार्ड ड्राइव यूज़ कर रहे हैं वो है जी 500 GB हार्ड ड्राइव है, जो कि HDD है। 7200 RPM वाली ये हार्ड है और 100% हेल्थ है, ओरिजिनल हेल्थ के साथ है। WD, Seagate, Hitachi, Samsung, एनीवन यू वांट, जो भी आपको चाहिए वो आपको मिल जाएगी। सेम प्राइस है, सेम स्पेसिफिकेशन है, सेम परफॉर्मेंस है। और इसके बाद हम बात करते हैं जी इसके अंदर जो हम रैम यूज़ करेंगे, तो इसके अंदर रैम भी हम 8 GB यूज़ नहीं करेंगे, 16 GB की हम रैम यूज़ करेंगे, जो कि DDR3 1600 मेगाहर्ट्ज़ वाली रैम है। तो 16 GB की हम इसके अंदर रैम इस्तेमाल करने वाले हैं। अब 40,000 का राउंड बोर्ड आपको देख लें जी, 16 GB की रैम मिल रही है, 256 SSD मिल रही है, i5 4 मिल रहा है और साथ में H81 मदरबोर्ड मिल रहा है। इसके बाद इसके अंदर हम जो पावर सप्लाई यूज़ करेंगे वो भी 500 वाट की सप्लाई होगी, डुअल 8 पिन कनेक्टर वाली। इसका इस्तेमाल करने का मकसद ये है कि आप इसके अंदर इन फ्यूचर में 8 GB तक का कार्ड भी बआसानी चला सकते हैं। इसके लिए वैसे 200 से 300 वाट पावर सप्लाई भी काफ़ी थी, लेकिन मैंने 500 वाट की सप्लाई यूज़ की है ताकि आप इन फ्यूचर में अपग्रेड कर सकें। तो 500 वाट की सप्लाई यूज़ कर रहे हैं और ये केस आप देख सकते हैं, इसके अंदर इसकी लुक देख सकते हैं आप, और ये इसकी साइड वगैरह भी आप देख लें जी, बिल्कुल ओके है जी ये, और 10/10 कंडीशन के साथ है। तो ये केस हम इसके अंदर नॉर्मल यूज़ कर रहे हैं। और लास्ट में बात करते हैं इसके अंदर हम जो ग्राफिक कार्ड यूज़ कर रहे हैं वो ये ग्राफिक कार्ड है, जो कि 1 GB है। DDR3 128 बिट का कार्ड हम इसके अंदर यूज़ कर रहे हैं, जो कि आपकी GTA 5 PUBG वगैरह बआसानी चला देगा और इन फ्यूचर में आप इसके अंदर ग्राफिक कार्ड अपग्रेड कर सकते हैं। तो फ़िलहाल ये चीज़ें मैंने इसके अंदर ऐड की हैं। अब चलते हैं इनकी प्राइस की तरफ। तो सबसे पहले प्रोसेसर हमने जो यूज़ किया i5 4 जनरेशन 4570 या 4590, उसकी प्राइस आपको देंगे 7000। और सेकंड नंबर पे इसके अंदर हम जो मदरबोर्ड यूज़ कर रहे हैं H81 मदरबोर्ड, वो भी आपको 7000 का मिलेगा। 256 GB SSD जो कि मैंने बता दी स्पेसिफिकेशन, वो 5000 की मिलेगी। 500 GB हार्ड 2000 रुपये की। 16 GB रैम 8 GB की 2 स्टिक्स आपको 8000 की मिलेंगी। 4000 की एक स्टिक मिलेगी। 16 GB रैम है, 500 वाट सप्लाई आपको मिल जाएगी 5000 रुपये की, जो कि डुअल 8 पिन कनेक्टर वाली है और बिल्कुल सील्ड है, 10/10 कंडीशन है।
नॉर्मल केस जो बिल्कुल लोकल है वो आपको 1500 से 2000 का मिल जाएगा, लेकिन ये केस जो थोड़ा साइज़ में 80x है और इसकी क्वालिटी भी अच्छी है, ये आपको 3000 रुपये का केस मिलेगा साथ में। और लास्ट में ये ग्राफिक कार्ड 1 GB DDR3 128 का गाड़ी आपको 4000 का मिल जाएगा, जिसके अंदर आपकी HDMI और साथ में इसके अंदर आपकी DVI केबल, 2 केबल मौजूद है। HDMI DVI केबल 2 इसके अंदर अवेलेबल हैं और इसके लिए किसी भी कनेक्टर की ज़रूरत नहीं है। सिर्फ आपने इसके अंदर अटैच करना है, किसी भी कनेक्टर लगाने की ज़रूरत नहीं है। विदाउट कनेक्टर आपका ये इसके अंदर इंस्टॉल हो जाएगा और आप इसको चला सकते हैं। तो ये थे कंपोनेंट्स इनकी मैंने प्राइस। अगर आप इनको काउंट करें तो आपका बजट बन रहा है 41,000। इस पूरे पीसी का बजट बन रहा है 41, लेकिन आपको 40,000 में ये फाइनल मिल जाएगा। और डिलीवरी की बात करें तो आपने 10% एडवांस करना है और रिमेनिंग अमाउंट कैश ऑन डिलीवरी, फॉर एग्जाम्पल 40,000 है, 10% बनता है 4,000, वो आपने एडवांस करना है। पेमेंट का स्क्रीनशॉट और अपना नेम नंबर एड्रेस आप इकट्ठा लिख के सेंड कर दिया करें और जब आपको पार्सल मिल जाए तब आप बाकी पेमेंट दे दें। अब इसकी वारंटी की बात करते हैं तो 7 डेज़ की वारंटी है और 3 डेज़ की रिप्लेसमेंट वारंटी है। चीज़ चेक करने के लिए 1 दिन भी काफ़ी होता है, अगर चीज़ में कोई मसला हो तो फ़ौरन पता चल जाता है। तो जिस दिन आपको ये पीसी रिसीव हो उस दिन से आपने इसकी वारंटी स्टार्ट हो जाएगी। 7 डेज़ की वारंटी है। आप इसको अच्छे तरीके से चलाएँ, बेहतरीन तरीके से चलाएँ। कोई मसला आता है रब्ता करें, हमारी शॉप इधर अवेलेबल है, स्टोर अवेलेबल है, तो आपको किसी किस्म का कोई मसला हो तो आपको हल करके देंगे। बाकी मसला आता कोई नहीं, अल्लाह खैर करे। लेकिन अगर कोई मसला आ जाए सॉफ्टवेयर का, लैगिंग का, तो इसकी वारंटी क्लेम हो जाएगी। अगर चीज़ डेड, बर्न या डैमेज हो जाए तो इसकी वारंटी क्लेम नहीं हो सकती, क्योंकि वारंटी भी इसकी कंपनी भी इसकी वारंटी क्लेम नहीं करती। और अगर आप पाकिस्तान के किसी भी कोने, किसी भी जगह, किसी भी सिटी, किसी भी शहर, किसी भी विलेज में रहते हैं तो फ़ौरन रब्ता करें और ये पीसी बाय कर सकते हैं। तब तक के लिए मुझे नहीं इजाज़त, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अल्लाह हाफ़िज़।